एकदम अच्छी तरह तोड़ दो, ठीक है। पाइप डालना है, 3 इंची तोड़ना है दीवार, थोड़ा वो भी फॉल्ट नहीं होना चाहिए। दोस्तों देखो मिस्त्री साहब कैसे तोड़ रहे हैं दीवार को। पाइप डालना है और करकट रखना है। ये मिस्त्री बहुत कमाल के मिस्त्री हैं। देखो सीढ़ी लगाकर ही काम करना चालू कर देते हैं। ये मिस्त्री कहाँ से आया है? बंगलोर से। अरे मिस्त्री बहुत मस्त मिस्त्री हैं। अरे आया कहाँ से है?